हेलो गाइस, आज आए हुए हैं वॉशिंग मशीन का सर्विस करने। देख सकते हैं इसका कंडीशन 2 साल से बंद पड़ा हुआ था, पूरा गंदा है। चलिए इसको खोलते हैं। ये रहा इसका पीसीबी। देख सकते हैं पीसीबी के अंदर कितना गंदा है। सारा पार्ट पुर्जा खोल दिया इसका। ये रहा बॉडी। एसिड का यूज कर रहे हैं ताकि गंदा सब निकल जाए। ड्रम को खोलने का बहुत कोशिश किया लेकिन ड्रम खुला नहीं, तो ऐसे ही सर्विस कर रहे हैं। गेट पंप का यूज कर रहे हैं ताकि जो भी गंदा बचा हुआ वो सब निकल जाए हाई प्रेशर से। इसका कैबिनेट को भी साफ करवा रहे हैं।